अगर गुलाब में ढेर सारी कलियां चाहिए तो आपको समय समय पे इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग करनी होगी। मेरे कहने का मतलब है कि जब आपका फूल सूख जाए तो उसको कट कर दीजिए और कट करने के बाद साइड से मल्टीपल ब्रांचेस निकलनी शुरू होंगी, क्योंकि गुलाब में जब नई ब्रांच निकलती है उसी पे ही फ्लावर खिलता है। तो सॉफ्ट प्रूनिंग बहुत ही अच्छा प्रोसेस है प्लांट को मल्टीपल ब्रांचेस देने का और फ्लावरिंग के लिए भी। दूसरी बात है, अगर आप गर्मी में ग्रो कर रहे हैं तो गर्मियों में 4 घंटे की सनलाइट